चलिए आज हम कुछ चटपटे करारे स्नैक्स बनाते हैं। सबसे पहले हमने आटे में नमक, अजवाइन और तेल डाल करके अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद अच्छी तरह सख्त आटा गूंद लिया है। आटा गूंदने के बाद हम लोई बनाएंगे और इसको हाथ से दबाएंगे और फिर बेलने की सहायता से इसको अच्छी तरह फैलाएंगे। हमें इसको बिल्कुल पतला करना है जब तक कि हमारा चकला ना दिखने लग जाए। इसमें अब हम इसको चक्कू की सहायता से काटेंगे। पतले पतले काटने के बाद हम इसको बीच में से भी काटेंगे। ये देखिए हमें इतना मोटा रखना है, आप चाहे तो इससे भी पतला कर सकते हैं। हमें इसको मीडियम आंच पर ही डालना है और इसको लगातार फ्राई करते रहना है, हिलाते रहना है। देखिए हमारा मटर बन करके तैयार है।